गाइस मेरे पापा ना ट्रेन की पटरी पर बेहोश हो जाते हैं और जब मैं उनको बचाने जा रहा होता हूँ तभी वहाँ पर ट्रेन आ जाती है और ट्रेन उनको कुचल के चली जाती है और तभी उनकी वहाँ पर मौत हो जाती है। और गाइज अब मैं ना बड़ा हो चुका हूँ और मैं जा रहा हूँ सीधा उस ट्रेन से बदला लेने के लिए, वही वाली जगह पर जहाँ पर मेरे पापा की मौत हुई थी। और गाइज मैंने ट्रेन की पटरी पे ना बहुत सारे बॉम्ब लगा दिए। तब तक आप वीडियो को लाइक कर दो। और गाइज फाइनली सामने से ट्रेन आ चुकी है, जल्दी से मैं बॉम्ब को एक्टिवेट कर देता हूँ। और ये क्या गाइज, ट्रेन तो पूरी पलट गई है और मैंने अपने पापा का बदला ले लिया। तो आप कमेंट